हम हैं इस ब्रिज पर जो कि है कोमानी लेक पर रिवर, कौन सा रिवर साइड होटल। बहुत ही खूबसूरत जगह है। अगर आप अल्बानिया आओगे तो प्लीज़ वन नाइट स्टे यहाँ पर ज़रूर कर लेना। देखिए नज़ारा पीछे। अगर आप इंडियन पाकिस्तानी है तो थोड़ा स्नैक्स अपने साथ रख लें और दूध भी थोड़ा सा, क्योंकि ब्लैक कॉफ़ी मिलती है यहाँ पे, स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी मिलती है। बाकी बहुत अच्छा है यहाँ पे। रुक